We have two Khubsurat people from Sony's brand new series, Khubsurat. Hi, welcome Rohit and Soumya. First of all, congratulations. Thank you so much. Congratulations for the show. Thank you so much. Okay, what is all about? Khubsurat hai, teen kirdar, jo ki khubsurat teeno hai, lekin har teeno ke teeno ki agar khubsurati dekhi jaye to bahut alag hai, jaise ki Aradhya. ये खूबसूरत हैं, इनकी चुलबुली बातें, इनकी मुस्कुराहट, इनकी क्यूटनेस, ये खूबसूरत इसलिए हैं. राहुल का जो किरदार है वो खूबसूरत है, अपनी मस्ती खोर, यू नो डूड टाइप स्टड है, लड़कियां पागल हैं उसके ऊपर, मस्ती करता रहता है, शरारत करता रहता है, उसकी खूबसूरती उससे झलकती है. माधव का कैरेक्टर जो मैं प्ले कर रहा हूँ, माधव खूबसूरत है अपने सोच विचार से, तो उसकी खूबसूरती वहाँ से झलकती है. ओके, व्हाट अबाउट यू, बिकॉज अनलाइक योर प्रीवियस शो नव्या, यू आर वेरी साइलेंट एंड वेरी सॉफ्ट एंड सोबर, बट नाउ आई कैन सी यू आर रियली विवेशियस एंड आउटगोइंग सौम्या, सो व्हाट इज ऑल अबाउट योर कैरेक्टर? उसमें कम बोलती थी, वेरी लिटिल, आई मीन शी यूज्ड टू स्पीक वेरी लेस इन द शो. ये बोलती, ये थकती नहीं है, देख रहे हैं आप इसे, ये एक बार स्टार्ट होती हैं और बट इतनी छोटी सी जिंदगी अच्छी तरह जी लो और मस्ती मजाक कर लो और लोगों को खुश कर लो, ब्यूटीफुल बना लो, लोगों की लाइफ स्टार्ट कर दो. She is this girl who really likes to be Aradhya. She is proud of being Aradhya Man Singh. Okay, he was just flirting around with you. So, I mean, he is a little bit flirt in real life. What do you say? Am I? let her say. Pata nahi, I don't know. Aisa kuch mere saath hua. It's okay. If this is flirting, it's okay with me. Cool, yo. Okay, you played a very intense character in Uttran. So how different is your role in Khubsurat? Are you the same intense, raw, rugged wunch in the serial or a different Madhav? Jab wunch ka kirdar was more on grey shade, right. Thoda sa negative touch tha. But uske baad se, you know, people wanted to look me into a very positive, goody-goody kind of a boy. They always wanted me to play, to do a show which is like full of romance. एक रोमांटिक शो चाहते थे कि यू नो मैं एक वैसा सा किरदार करूं, बिकॉज दे फेल्ट कि मैं रोमांटिक सीन्स बहुत अच्छी तरह से कर सकता हूं. शायद उन्हें कहीं कुछ लगा होगा. फ्लर्टिंग आई गेस योर ओके, ऐसा नहीं लगता. सी आई टोल्ड यू, ओके यू वर राइट, नाउ आई हैव टू से ही इज फ्लर्ट, यो ही इज फ्लर्ट, मेरे फैंस मार डालेंगे तुम्हें, आई एम टेलिंग यू. तो उन्हें शायद कहीं ये नजर आया होगा और ये जो किरदार है ये मैं स्पेशली उनके लिए कर रहा हूँ. ये सिर्फ किरदार ये नहीं है कि सिर्फ ये एक पॉजिटिव किरदार है और ये एक रोमांटिक शो है तो सिर्फ उन्होंने कह दिया और मैं कर रहा हूँ, लेकिन आई हैव ऑलवेज बिलीव्ड कि मैं हमेशा वो काम करना ज़्यादा पसंद करता हूँ जिसके अंदर कुछ एक एक्स फैक्टर हो, एक थोड़ा सा कैरेक्टर के साथ एक एज हो. इस कैरेक्टर के साथ ये पॉजिटिव तो है ही है, लेकिन इस पॉजिटिवनेस में भी बहुत सारे शेड्स देखने को मिलेंगे जब ये शो टेलीकास्ट होगा, और वो कैसे कैसे एक एक शेड कैसे कैसे वो आता जाएगा, नज़र आता जाएगा जैसे जैसे स्टोरी बढ़ती जाएगी, वो चीज़ जो है इस कैरेक्टर के साथ बहुत स्पेशल है और वही देखने मज़ा आएगा. Soumya, generally girls fall for, you know, dudes and, you know, hot guys with biking and all that kind of stuff. But you, in the promos, it's something really opposite. You fell for a voice, I mean, for an RJ like Madhav. So what's the mystery behind? I'm not... Who says I'm an RJ? This is wrong. I mean, see, the promo sees like that. So that's what I'm asking you guys. Fallen for a voice, but I have not fallen for a, you know, I like that. I've fallen in love with the voice, the kind of soch that guy has, the kind of thinking he has. I have fallen in love with the whole idea of somebody sorting out everybody's life, just like Aradhya wants to do. She wants to sort everybody's life. She wants to help everybody and make everything beautiful. So Ehsaas is also kind of a person jo hamesha har ek ki life mein solutions thode thode acche acche raste dikhata hai. So Ehsaas se pyar hua hai mujhe, and meri hisab se Ehsaas is
really dashing, mesmerizing guy. Just because जिसकी सोच अच्छी होती है वो लोग भी अच्छे दिखते हैं. Like हम हमेशा बोलते हैं ना, जिसका दिल खूबसूरत होता है वो दिखता भी खूबसूरत है. Right. So this is the part of your look, the scars and all the spots. This is again, this is also again a different thing. एक नया look. बहुत बहुत कम actors आज की date में ऐसा, I feel कि ऐसे बहुत कम ऐसे actors होंगे जो कि इतना रिस्क उठाएंगे कि वो इस गेटअप पे टेलीविजन पे आए. बिकॉज लॉट ऑफ पीपल यू नो दे ऑलवेज वांट टू प्लेस प्लेट सेफ, दे विल ईदर बी वेरी क्लीन शेव, चिकना, यू नो लाइक अ चॉकलेट काइंड ऑफ डूड, उस तरीके से आएंगे. राइट. लेकिन मज़ा उसमें है कि इस तरह से देखो और सभी लोगों के दिल में जगह बनाना इज अ रियल टफ चैलेंजिंग जॉब एज एन एक्टर फॉर माई सेल्फ. एंड वही चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा एक्साइट करी कि थोड़ा सा वो अनकन्वेंशनल लुक्स ना होने के बाद भी, थोड़ा अगली होने के बाद भी, कैसे जो है, लास्ट टाइम तो मेरी थोड़ा सा हरकतों से, मैंने जब मैं वंश का प्ले कर रहा था तब मैं एक अंदाज़ अलग था, एक स्टाइल था, एक एटीट्यूड था उस बंदे का, तो उससे मैंने लोगों के दिलों में जगह बनाई. अब मैं चाहता हूँ कि इस लुक में के साथ मैं कैसे लोगों के दिलों में जगह बनाता हूँ, वही है खेल. Okay, lastly, both from both of you, there are a lot of love stories which have come till date so far on television. So what Khubsurat and how Khubsurat stands out and amongst all the love stories, both of you? First you go. Dekhi, ye alag isliye hai kyunki ye relate bahut karti hai. Aradhya is no doubt, she's the heart of the show, okay? बहुत बबली है, बहुत क्यूट सी है, चुलबुली है, हंसती रहती है. वो तो फ्लेवर तो है ही है, दैट इज़ वन ऑफ द मेजर इंग्रेडिएंट्स जो बोलते हैं ना कि वो है. अभी जो बाकी जो कैरेक्टर्स हैं, राहुल और माधव, लिसन टू मी, एक डूड है और एक सहमा सा, छुपा छुपा सा, अकेले वाला इंसान. थोड़ा सा रिवाइंड करते हैं हम सब अपनी लाइफ को. लेट्स गो बैक टू स्कूल डेज. हर स्कूल में, हर क्लास में एक डूड आपको ज़रूर मिलेगा, एक ऐसा लड़का ज़रूर मिलेगा. हर कॉलेज में आपको एक डूड मिलेगा और एक वैसा सहमा वैसा चुपचाप सा लड़का रहेगा. आप रिलेट कर सकते हो माधव के साथ और राहुल के साथ, आप राधा के साथ रिलेट नहीं कर सकते. अरे हर जगह देखो, यू नो व्हाट, इंडिया में सारी लड़कियां प्रिंसेस होती है और सारी लड़कियां प्रिंसेस होती है एंड देयर ऑल पैम्पर्ड, और वो हमेशा यही देखती है कि पूरी दुनिया ब्यूटीफुल हो और वो भी ब्यूटीफुल हो. अगर आप भी वैसी लड़की थे बचपन में या अभी भी हो जो अपने आप को प्रिंसेस समझती है और जिसके हिसाब से पूरी दुनिया बहुत ब्यूटीफुल है और बहुत छोटी सी लाइफ है जिसको हम अच्छी तरह जीना चाहते हैं, अगर आप भी वैसे बंदे हो तो आप खूबसूरत पक्का ज़रूर देखोगे. आप मिस ही नहीं कर सकते बिकॉज आराध्या ही इतनी पागल और इतनी कूल है. सो यू हैव टू वॉच इट फॉर माधव, आराध्या एंड राहुल, राइट? बिकॉज यू नो यू कैन रिलेट. ओके, आप रिलेट कर सकते हो, तो दिस इज आई थिंक द यूनिकनेस ऑफ द शो कि आप रिलेट. हर कॉलेज और हर स्कूल में सिर्फ राहुल और माधव जैसे लड़के के होते हैं, लड़कियां भी आराध्या जैसी. मैंने सबसे पहले गर्ल्स आल्सो लाइक दैट आराध्या फॉर श्योर. पहले क्या कहा, इस शो का जो सबसे जो मेजर द हार्ट ऑफ द शो इज आराध्या. इससे बड़ा कॉम्प्लीमेंट मैं क्या दे सकता हूं कि शी इज द हार्ट ऑफ द शो. Thank you for talking to us. It was a pleasure talking to both of you. Well, this was two amazing people, actually khubsurat people from Dil Ki Nazar Se Khubsurat, soon to be air on Sony in Mumbai with cameraman Paresh Rawat. This is Rohit Bhatnagar for Bollywood Now. Hi guys, this is Rohit Khurana. Subscribe to Bollywood Now. Hi, this is Soumya. Please subscribe to Bollywood Now.